अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हेल्थ केयर से आपका मेज़बान ताहिर याकूब। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे खांसी के बारे में। खांसी क्या है और ये कैसे होती है। जो लोग हमारे चैनल पर न्यू हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। खांसी खांसी बजाते खुद कोई मर्ज़ नहीं है, बल्कि ये इंसान के जिस्म को लाहक होने वाले दूसरे अमराज की अलामत है। मसलन फेफड़े ख़राब होना, गले या किसी और हिस्से में इन्फेक्शन या एलर्जी। खांसी आपके जिस्म को ठीक करने और ख़ुद को बचाने में मदद देती है। खांसी की कई अक़साम हैं, हम इनमें चंद अक़साम के बारे में जानते हैं। शदीद खांसी, अचानक शुरू होने वाली खांसी जो 2 से 3 हफ्ते तक रहती है। सब एक्यूट खांसी जिसमें आपको इन्फेक्शन होने के बाद भी रहती है और 3 से 8 हफ्ते तक रहती है। दायमी खांसी यानी क्रॉनिक खांसी, ये खांसी 8 हफ्तों से ज़्यादा देर तक रहती है। होपिंग या काली खांसी एक ऐसा इन्फेक्शन है जो इसका सबब बनता है। इस खांसी में आवाज़ भौंकने की तरह होती है। गुड़गुड़ाहट इस किस्म की खांसी इस वक्त होती है जब आप को ब्लॉक कर देता है। इसका ताल्लुक भी इन्फेक्शन की वजह से होता है, जैसे सर्दी या दायमी हालत से दमा वगैरह के मरीज़ में। दिन के खांसी, रात की खांसी और कभी खांसी के साथ उल्टी भी हो जाना। एलर्जी वाली खांसी, ताज़ा हवा में खांसी, यानी खांसी होने की कई वजूहात हो सकती हैं और अक़साम हो सकती हैं। अब हम इसके बारे में बताएंगे कि वजूहात क्या है, यानी किस वजह से खांसी होने के चांस होते हैं। वजूहात: जलन या एलर्जी, धुआं, तेज़ बू जैसे परफ्यूम, कलीन्स या और कोई भी तेज़ बू की वजह से, धूल, डस्ट, मौसम सरमा या मौसम की तब्दीली, पोलन, पालतू जानवरों की वजह से, बलगम, बाद दवाओं की वजह से, ब्लड प्रेशर की वजह से, सिगरेट नोशी, तंबाकू नोशी, बंद कमरों में या अचानक खुली हवा में, ठंडा मशरूबात जिस तरह आइसक्रीम या दूसरे मशरूबात, तेज़ मिर्च मसाले वाली चीज़ें खाने से, एलर्जी, पोलन एलर्जी, अचानक पानी ना पीने की वजह से, दमा, फेफड़े ख़राब होने की वजह, यानी कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं जिनकी वजह से फेफड़े ख़राब हों तो तब भी ये इसकी वजह बन सकती है। दिल की बीमारियां, नज़ला, ज़ुकाम, खांसने से, खट्टी अशिया खाने से, यानी कुछ ऐसे फल होते हैं जिसको खाने से भी खांसी हो सकती है। सब्ज़ियों के इस्तेमाल से, ज़्यादा मिर्च मसाले या खट्टी चीज़ों खाने से भी हो सकती है। टॉन्सिल की खराबी, नाक बंद हो जाए, फ्लू हो जाए, तली हुई चीज़ों भी इसकी वजह बनती है। खुशबू, तेज़ खुशबू, नमूनिया, पुरानी खांसी वगैरह, इन वजूहात से खांसी हो सकती है और यह खुश्क भी होती है और बलगमी भी होती है। अलामात: खांसी के साथ होने वाली अलामात खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और फ्लू की आम अलामात हैं। आम तौर पर फ्लू के साथ ज़्यादा होती है। खुश्क खांसी, गले में ख़राश और नाक बहने की वजह से भी अलामात पाई जाती हैं। नाक बंद हो सकता है। गुदगुदी वाली, खड़खड़ाहट वाली खांसी, परेशान करने वाली खांसी, आँखों में पानी, उल्टी होना और ज़ोरदार खांसी, ऐसे जैसे कि सांस बंद हो जाए, यानी उस वक़्त होती है जब आपको खांसी आ रही होती है। तो इस तरह की अलामात मरीज़ में पाई जाती हैं। सर्दी की वजह से, बलगम की वजह से, अचानक मौसम का तब्दील होना, मौसम गर्मा में या मौसम बरसात के मौसम में भी कुछ लोगों को खांसी हो जाती है। बंद कमरों के अंदर खुली हवा में जाने से, दमा के मरीज़ मुसलसल खांसते रहते हैं। खांसी सुबह के वक़्त, कुछ ऐसे मरीज़ होते हैं जिनमें रात के वक़्त भी खांसी की ज़्यादती पाई जाती है। ब्रोंकाइटिस यानी सांस की नालियाँ की वजह से जो इन्फेक्शन हो तब भी खांसी की अलामात हो सकती हैं। दायमी खांसी, काली खांसी, बच्चों में सर्दी की वजह से खांसी हो सकती है। तशंजी खांसी यानी दौरे पड़ने, इस तरह की खांसी की अलामात पाई जाती हैं।
अपनी अलामात की जांच करें, ज़ुकाम और फ्लू की अलामात का अंदाज़ा लगाएं। अगर ये अलामात हैं तो जल्दी सेहतयाब हो सकते हैं। अगर ये कोरोना शक्ल इख्तियार कर गई हो तो ज़्यादा टाइम से मरीज़ ठीक हो सकता है। तशख़ीस: अगर इस तरह की अलामात पाई जाए तो आपको चाहिए कि आप किसी पैथोलॉजी लैब और एक्सरे डिपार्टमेंट में जाके अपने खून और एक्सरे के कंप्लीट टेस्ट करवाएं, ताकि पता चले कि आपके खून में कौन सा जरासीम है जिसकी वजह से खांसी हो सकती है, क्योंकि खांसी होने की बेशुमार वजूहात हो सकती हैं। जिस तरह इसमें बताया गया है कि एलर्जी की वजह से, खाने पीने की वजह से, टॉन्सिल की वजह से भी खांसी हो सकती है। इस तरह ये तब भी पता चलेगा कि जब आप किसी लैब में जाके अपने टेस्ट करवाएंगे तो पता चलेगा कि आपकी बॉडी में कौन सा इन्फेक्शन है जिसकी वजह से खांसी हो रही है, और एक्सरे करवाएंगे ताकि पता चले कि आपके फेफड़े जो है ज़्यादा ख़राब तो नहीं हो रहा है जिसकी वजह से आपको बार बार खांसी का सामना हो सकता है। और इसके बाद जब आपकी रिपोर्ट्स आ जाती हैं तो इसके बाद का मरहला है ट्रीटमेंट का। अगर आपकी रिपोर्ट्स नॉर्मल आती है तो इसका मतलब है कि आप जल्दी ठीक हो सकते हैं। अगर आपकी रिपोर्ट में मसला आता है, यानी ब्लड और एक्सरे में मसला आता है, तो फिर आपको किसी अच्छे मौलिज की ज़रूरत है, क्योंकि अच्छा मौलवी इसका ट्रीटमेंट कर सकता है। और आपको भी रेगुलरली इसका काफ़ी देर तक ट्रीटमेंट, यानी जितनी देर तक डॉक्टर आपको कहता है कि आपने इसका ट्रीटमेंट करवाना है तो आपने उसी हिसाब से इसका ट्रीटमेंट करवाते रहें ताकि आप मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो सकें। अब मैं इजाज़त चाहता हूँ, जो लोग हमारे चैनल पर न्यू हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। अगर आप किसी किस्म की राय देना चाहें तो नीचे कमेंट सेक्शन में जाके अपनी राय का ज़रूर इजहार कर दें। और अगर हमसे आप रब्ता करना चाहें किसी डॉक्टर या किसी हॉस्पिटल के बारे में, या किसी पैथोलॉजी लैब या एक्सरे करवाना चाहें, अगर आप फील करते हैं तो हमारे दिए गए नंबर पर रब्ता करके हम आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बताएंगे और किसी अच्छे डॉक्टर या किसी अच्छे पैथोलॉजी लैब के बारे में भी बताएंगे, ताकि आप वहां जाके अपना कंप्लीट ट्रीटमेंट करवा सकें। खुदा हाफिज़। दोबारा मिलते हैं एक नई वीडियो के